Yes, students, now tell. Now my mic is blinking. It's audible to you, I think. Savdesh and Savraj, my two partners, see the book. So we were having two partners, Savraj. First partner, he is calling Savdesh. And second partner, he is calling Savraj. They are equal partners. You all should bring your own books because sharing is not possible nowadays. Who is being admitted? Sambhav is being admitted. Balance sheet ke baad naye partner ka naam de rakha hai. Sambhav is coming for 1/5 share. He will bring 20,000 as capital leke aayega. 5,000 apne hisse ki goodwill leke aayega. That is premium for goodwill. Ye sari cheeze aapki jaani pehchani hai. Theek hai? Goodwill brought in by Sambhav will be withdrawn by Savdesh and Savraj. Kya entry karte hain jab wo goodwill leke aata hai? Chalo pehle entry se discuss karte hain. General entry se puchni usne mere se. कहीं पे नई रेशो दे रखी है क्वेश्चन में? अभी मैंने क्वेश्चन आगे नहीं पढ़ा. कहीं पे नई रेशो दे रखी है क्वेश्चन में? Which illustration have you opened? This is chapter number 4th or 5th. You have opened some second and first chapter, isn't it? Admission of a partner निकालिए और 39th illustration देखिए. कहीं पे नई रेशो दे रखी है क्वेश्चन में? Have you read the statement? Is there new ratio? So whenever the new ratio is not being given, then old ratio will be equal to sacrificing ratio. Okay. मेरे को goodwill की entry बताओ. Capital और goodwill लेके आने की entry बोलो. General entry से start करते हैं. Cash account debited. बोलो. To Sambhav's capital. Yes, बिल्कुल ठीक. To premium for goodwill. To premium for goodwill. He is bringing for goodwill 5,000. He is bringing his share of capital 20,000. So overall 25,000. मेरे पास space कम है. मेरे को यहाँ पे working notes के लिए भी space चाहिए. So I am not following the full format of your journal. Otherwise you are supposed to prepare the appropriate format of journal. Being capital and share of goodwill brought in, right? अगली entry खुद ब खुद करनी है. उसने नहीं बोलना. जो गुडविल मेरा नया पार्टनर लेके आता है वो पुराने पार्टनर्स में सैक्रिफाइसिंग रेशियो में डिवाइड कर देनी है. चलो बोलो एंट्री. Who will tell? अगली एंट्री बोलो. हाँ बोलो. बिल्कुल ठीक है. प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट डेबिटेड टू स्वदेश कैपिटल टू स्वराज कैपिटल. करिए फिर. ये दो एंट्रीज तो खुद ब खुद आपने करनी है. प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट डेबिटेड टू स्वदेश कैपिटल to Savraj capital, right? Savdesh capital to Savraj capital. So this premium for goodwill is 5,000. Sacrificing ratio में divide करना है. कुछ नहीं कहा तो sacrificing ratio is equal to old ratio. That is 2500 each. 2500 each. आगे चलते हैं. Yes, बाकी सारी चीजें revaluation की हैं. We will discuss about that. Let's see. पहली दो entries करने के बाद we will stop and we will see the further adjustments, right? Let's see. Yes, then he said, second adjustment padhiye, goodwill brought in by Sambhav is being withdrawn by Savdesh and Savraj. Means jitna jitna unko goodwill ka hissa mila, wo nikla ke le gaye, nikal ke le gaye. So that will be their capital account debited. Savdesh capital account debited. Savraj capital account debited to cash. When they withdraw the share of goodwill being brought in by the new partner, then we always show the outflow of the cash.
ये सिखाया हुआ है आपको. एक क्वेश्चन में उसने बोला था हाफ ऑफ द गुडविल दे आर विदड्रॉइंग, बट हियर बाय नथिंग इज बीइंग मेंशन, इट मींस कि फुल गुडविल दे आर विदड्रॉइंग. सो व्हाटएवर दे आर गेटिंग दैट दे आर विदड्रॉइंग. क्या एंट्री पास करेंगे? स्वदेश कैपिटल अकाउंट डेबिटेड, स्वराज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू कैश. सो दिस इज 2500, दिस इज 2500, दिस इज 5000. ठीक है, बीइंग शेयर ऑफ गुडविल विदड्रॉन. अब बढ़ते हैं आगे भाई. Read the next adjustment. Provision for doubtful debt should be brought up to 5% of debtors. पहले देखो क्वेश्चन में debtors कितने हैं? 20,000. माइनस करके नहीं, ग्रॉस 20,000 का 5% निकालो जरा, आता है 1,000. ऑलरेडी उसने प्रोविजन कितना लिखा है? 500. वो कहता है 1,000 पे मैंने लेके आना है, brought up to. ऑलरेडी 500 है, but we want it 1,000. So how much provision I have to increase? 500. Overall मेरे को चाहिए 1,000, पर 500 already है. This is the interpretation of that line. We want to brought it at 5% of the debtors. So that amount comes to us 1,000. Already we do have 5,000 with us. Provision को बढ़ाना है. Entry आएगी revaluation account debited to provision, because provisions always have credit balance. ठीक है, revaluation account debited. Revaluation account debited to provision. That is where the difference 500. नई बात आपको एक देखने को मिली. Plus one class में आपको सिखाया हुआ है all provisions and reserves carry always credit balance. So whenever you need to increase the provision, you have to credit it. When you need to decrease the provision, you have to debit it. मान लो यहाँ पे 5% मेरा आता 200 रुपीस. ठीक है, तो ऑलरेडी आपके पास कितना है? 500. तो मैंने 200 पे लेके आना है, तो 300 में खत्म करती, तब रिवर्स एंट्री आती, प्रोविजन टू रिवैल्यूएशन. सो इट मे बी इन एक्सेस, इट मे बी इन शॉर्टेज. अगर एक्सेस में है तो पुराने वाला खत्म कर देना, डेबिट कर देना प्रोविजन को. अगर कम है तो आपने और बनाना है बाय क्रेडिटिंग इट. कम टू नेक्स्ट. यस, मशीनरी इज टू बी रिड्यूस्ड बाय 2000. हु विल टेल मी द एंट्री? मशीनरी इज टू बी रिड्यूस्ड बाय 2000. एसेट कम करने का मतलब क्या? उसे डेबिट करूं कि क्रेडिट? क्रेडिट. तो अगली एंट्री क्या करेंगे? रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू मशीनरी. रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू मशीनरी, दैट इज वर्थ 2,000 रुपीज. अगला पढ़ो. कम टू नेक्स्ट. फर्नीचर को 12.5% से रिड्यूस कर देना. फर्नीचर ऑलरेडी आपका 10,000 का चल रहा है भाई, इसका 12.5% निकालो. इसका डेसिमल हटा के मैंने एक नीचे जीरो बढ़ा दी, तो कितना आया? 1,250. क्या एंट्री आएगी? फिर से सेम, रिवैल्यूएशन टू फर्नीचर. ₹1,250. एनी डाउट टू एनीवन? ऑल द इंटरेस्ट विल रन इन सीक्वेंस. The way he is telling you the transactions in the similar manner, I am passing the journal entries. यहाँ तक किसी को कोई doubt है? All the entries are related to our old concepts. आगे चलो. Stock की value कहता 23,000 करनी है. पहले देखो balance sheet में कितना है. Balance sheet में कितनी है stock की value? हाँ, 20,000. वो कहता 23 करनी है, 3,000 से बढ़ाओ. जब asset को बढ़ाना है तो debit करके बढ़ाना है भाई. Stock account debited to revaluation account. That is worth 3,000. Being the way, कोई भी बच्चा journal entry narration के बिना नहीं करके आएगा. ठीक है? And same entries we will be watching in our next two chapters, that is retirement and death. जिसने admission अच्छी तरह से समझ लिया, अगले दो chapter उसके second term वाले बहुत easy हो जाने. Right? So this is stock account debited to revaluation, being the value of stock increased. आगे चलते हैं. लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू कहता 20% से बढ़ा देना. एप्रिसिएशन का मतलब बढ़ाना. 73,500 का 20% करिए, 14,700. चेक करो वैल्यू बुक में से. लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू 20% से बढ़ानी है. ठीक किया मैंने? 14,700. किसी भी एसेट की वैल्यू बढ़ानी है, डेबिट करोगे क्रेडिट उसे? डेबिट. लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन अकाउंट.
14,700. कितनी सारी एंट्रीज, 1, 2, 3, 4 and 5. 5 एंट्रीज आर रिलेटेड विद रिवैल्यूएशन. आगे चलते हैं. कहता 2000 की इन्वेस्टमेंट थी जो बुक्स में हमने नहीं रिकॉर्ड करी, अब रिकॉर्ड करनी चाहिए हमें. आपको नहीं लगता ये अनरिकॉर्डेड एसेट है? अनरिकॉर्डेड एसेट इज नाउ टू बी रिकॉर्डेड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स. सो वी आर गोइंग टू डेबिट इट वंस अगेन. इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन, मींस पहले वैल्यू इसकी जीरो थी, अब इसकी वैल्यू 2000 कर दो. हमने कर दी. डन. टर्न द पेज. आगे कुछ है? यस है. ये भी मैंने कल करवाया. आउट ऑफ द इंश्योरेंस प्रीमियम विच वॉज डेबिटेड टू P&L अकाउंट, 5000 बी कैरी फॉरवर्ड एज अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस? दैट इज प्रीपेड इंश्योरेंस. कहता जो इस साल हमने 5000 टोटल जितना भी प्रीमियम हमने P&L अकाउंट में डेबिट किया, उसमें से 5000 अगले साल का है. अनएक्सपायर्ड का मतलब रिलेटेड टू द नेक्स्ट ईयर. सो दैट यू हैव टू रिकॉर्ड नाउ. क्या एंट्री बनेगी? Unexpired insurance is my asset, or you can call it prepaid insurance. कल करवाया था ये. Unexpired insurance account debited to revaluation. That is 5000. Right? So this was your yes done. Unexpired insurance to revaluation, whosoever answered. We can combine all the entries of revaluation done because I wanted to teach you the concept. So that's why I am passing the separate entry. So somebody who is sitting online, he or she is asking, can we combine the entry? Yes, first and second entry we can combine. Kyunki dono mein revaluation debit hua hai. You can pass the entry revaluation to provision to machinery. Combine kar sakte hain. Even third bhi kar sakte hain. Teenon ko combine kar sakte hain. क्योंकि तीनों क्या है? रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट वाली है. इधर ये दो एंट्रीज कंबाइन, तीनों एंट्रीज कंबाइन हो सकती हैं. स्टॉक अकाउंट डेबिटेड, लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट डेबिटेड, इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन. आपके लिए भी इजी होगा. यू आर गेटिंग मी? आप इंडिविजुअली कर देते हैं तो भी ठीक है, आप इन्हें कंबाइन कर देंगे तो भी ठीक. एनी डाउट टू एनीवन? नेक्स्ट. यस, अ बिल फॉर ₹5000 फॉर इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस वॉज नॉट अकाउंटेड. आपको नहीं लगता ये आउटस्टैंडिंग बिल है? अब रिकॉर्ड करेंगे तो क्या एंट्री बनेगी? यहां पे कर देती हूं, रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस. रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस ₹5000. एक एंट्री की स्पेस मैं छोड़ूंगी और फिर लेजर अकाउंट बनाने शुरू करूंगी. वाई? बिकॉज वी हैव टू कैलकुलेट प्रॉफिट और लॉस ऑफ रिवैल्यूएशन. और उसने लास्ट में पूछा भी है, जर्नल एंट्रीज बनाओ, रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाओ, बैलेंस शीट बनाओ नई फर्म की. कैपिटल अकाउंट्स उसने नहीं पूछा, बट वी नीड टू प्रिपेयर, क्योंकि नई बैलेंस शीट जो बनाएंगे उसमें क्लोजिंग बैलेंसेस ऑफ कैपिटल आना है, ना कि जो गिवन बैलेंस ऑफ कैपिटल है. सो कैपिटल अकाउंट्स यू नीड टू प्रिपेयर एज अ वर्किंग नोट. सो दीज ऑल एंट्रीज विल रिमेन हियर. ये वाली एंट्री मैं इरेज नहीं करती. ये 7 एंट्रीज की हेल्प से ये 2 एंट्रीज इरेज करके मैं रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना सिखाती हूँ. ठीक है, लेट्स सी. रिवैल्यूएशन अकाउंट की नेचर क्या है? व्हाट इज द नेचर ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट? इट इज अ नॉमिनल अकाउंट, राइट. ऑल द इनकम्स आर रिलेटेड टू इंक्रीज और डिक्रीज ऑफ एसेट्स इज टू बी रिकॉर्डेड ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ दिस अकाउंट, एंड ऑल द एक्सपेंसेस एंड लॉसेस आर रिलेटेड टू रिवैल्यूएशन इज टू बी डेबिटेड इन दिस अकाउंट. सो दैट्स व्हाई इट इज अ नॉमिनल अकाउंट, राइट. लेट्स सी, पूरा फॉर्मेट बनाएंगे रिवैल्यूएशन का. चलिए जी, पहली एंट्री देखिए. रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू प्रोविजन, 500. आगे चलिए, रिवैल्यूएशन टू मशीनरी, डेबिट साइड पे 2000. रिवैल्यूएशन टू आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस 5000. रिवैल्यूएशन टू फर्नीचर 1250. स्टॉक टू रिवैल्यूएशन कौन सी साइड पे लिखूं? स्टॉक टू रिवैल्यूएशन ऑन व्हिच साइड आई शुड राइट इट?
क्रेडिट साइड, और क्रेडिट साइड पे क्या लिखूंगी, बाय स्टॉक, राइट, बाय स्टॉक दैट इज 3000। नेक्स्ट लैंड एंड बिल्डिंग, डेबिट हुआ है रिवैल्यूएशन में, डिपेंड, पे अटेंशन हियर, अगर स्कूल आ ही गए हैं तो पढ़ने आए ना बेटे, बुक लेके आया करो, बुक देख नहीं रहे, फिर बाय इन्वेस्टमेंट 2000, अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस डेबिट, बाय अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस 5000। चलो जी देखो कौन सी साइड बड़ी लग रही, क्रेडिट साइड सीम्स टू बी ग्रेटर इफ आई कंपेयर इट विद द डेबिट साइड, 14700, 17700, 19700, 19005, 24700, टोटल चेक करो 24700 डन। चलिए जी माइनस करते हैं, दिस इज 500 ना, 7 75 8750 8750 0 5। हाँ जी इधर कितना रह गया, 16 9 23। देखो इतना आंसर है, चेक फ्रॉम योर बुक, 15950 इज द प्रॉफिट विच यू विल बी डिवाइडिंग बिटवीन द ओल्ड पार्टनर्स ओनली। हाउ यू विल राइट इट, टू प्रॉफिट, बाहर वाले कॉलम में ये लिखो, स्वदेश, पहला बंदा स्वदेश है, स्वदेश कैपिटल, स्वराज कैपिटल, हाफ हाफ डिवाइड कर दो बिकॉज दे आर इक्वल पार्टनर, 15950 का हाफ करो 7975 ईच। एंट्री कौन बताएगा मेरे को इसकी, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन की एंट्री की स्पेस आपने छोड़ी होगी, एंट्री बनेगी रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू स्वदेश कैपिटल टू स्वराज कैपिटल, राइट, और बाहर मैंने ग्रैंड टोटल लिख दिया, दोनों साइड का टोटल सेम करो, रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू स्वदेश कैपिटल टू स्वराज कैपिटल 7975 7975, एंड द ग्रैंड टोटल वॉज 15950। अब सेकेंड इंस्टेंस में ही आस्क्ड फ्रॉम मी प्रिपेयर बैलेंस शीट, लेकिन बैलेंस शीट में ऑन द लाइबिलिटी साइड आई एम सपोज टू राइट द बैलेंसेस ऑफ द कैपिटल एंड द बैलेंसेस ऑफ द कैपिटल ऑफ द पार्टनर्स गेट्स चेंज, फॉर दैट पर्पस इन माई वर्किंग नोट्स आई विल फर्स्टली बी प्रिपेयरिंग द कैपिटल अकाउंट्स ऑफ माई पार्टनर्स, ऑल द थ्री पार्टनर्स, ठीक है, तीसरे का तो सेम ही रहना, 20000 लेके आया, एंड में भी 20000 है, एंट्रीज याद रखना, लेट्स प्रिपेयर कैपिटल अकाउंट्स। पार्टनरशिप फंडामेंटल्स के चैप्टर में आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू हाउ टू प्रिपेयर कैपिटल अकाउंट्स एंड वी ऑलवेज प्रिपेयर द कैपिटल अकाउंट्स इन कंबाइंड मैनर, तीनों पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट इकट्ठा बनेगा, ठीक है, एवरी टाइम वी प्रिपेयर द कंबाइंड कैपिटल अकाउंट्स, लेट्स सी कैपिटल अकाउंट्स ऑलवेज गेट स्टार्टेड बाय राइटिंग द ओपनिंग बैलेंस ऑफ द ओल्ड पार्टनर्स, और नया बंदा जितनी कैपिटल लेके आ रहा है वो बाय कैश होगा। चलिए जी लेट्स प्रिपेयर, आई नीड टू इरेज दिस, राइट द टॉप हेडिंग, पर्टिकुलर्स, स्वदेश, स्वराज, संभव, डेबिट साइड पर्टिकुलर्स, स्वदेश, स्वराज, संभव, डन, नाम लिखिए तीनों के, सीक्वेंस में लिखना है हमेशा नाम, पहला स्वदेश ही है ना, सेम सीक्वेंस आई विल बी राइटिंग हियर, बाय बैलेंस
किन दो पार्टनर्स का ओपनिंग बैलेंस है? पुराने पार्टनर्स का, ठीक है, पुराने पार्टनर्स का हमें ओपनिंग बैलेंस दे रखा है। बैलेंस शीट में देखिए 60,000 एंड 40,000। बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 60,000 एंड 40,000। व्हाट अबाउट संभव? संभव ब्रॉट हिज शेयर ऑफ कैपिटल, क्या एंट्री करी थी? कैश अकाउंट डेबिटेड टू संभव कैपिटल बाय कैश, ही ब्रॉट 20,000। यहाँ पे सिर्फ कैपिटल लिखनी है। उसके बाद संभव अपने हिस्से की 5,000 गुडविल लेके आया था, माइंड में करो इंटरेस्ट याद, और वो प्रीमियम फॉर गुडविल मैंने पुराने पार्टनर्स में सेक्रीफाइसिंग रेशियो में डिवाइड कर दिया था बाय प्रीमियम फॉर गुडविल 2,500 एंट्रीज करी हुई है आपने पहले, और जितना उनको गुडविल का मिला था दे विड्रॉन टू कैश। पुराने पार्टनर्स को रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट मिला बाय रिवैल्यूएशन। इसके अलावा आप बताओ कोई एंट्री रहती तो नहीं? मेरे हिसाब से मैंने सारी पोस्ट कर। हियर नाउ द टाइम कम्स टू कैलकुलेट द क्लोजिंग बैलेंस ऑफ द कैपिटल। लास्ट वाले पार्टनर का सेम ही रहता है हमेशा, जितना वो लेके आता है। चलो टोटल करो 5, 7, 14, 10, 1 टोटल चेक करो 5, 7, 14, 10, 50 माइनस करो बीच में से 2,500। आंसर चेक करो, यस मैचिंग विद द बुक 67975 विल बी द क्लोजिंग बैलेंस ऑफ स्वदेश, और सेकंड का आएगा आपका 47975 ऑफ स्वराज। And what about my new partner that will remain? यहां तक किसी को डाउट है? So these are the balances which I will be picking and I will be writing in the new balance sheet. बनाए बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में हर पुरानी एसेट में देखना है कोई चेंज तो नहीं हुई, हर पुरानी लाइबिलिटी में देखना है कोई चेंज तो नहीं हुई। लेट्स प्रिपेयर और दीज कैपिटल्स विल बी इन योर माइंड राइट, or we will be copying from the book. Balance sheet after admission we will be preparing now. You know, purani balance sheet mein 2 bandon ki capital thi, nayi balance sheet mein 3 bandon ki capital hai, kyunki nayi balance sheet naye bande ke aane ke baad bani. Purani balance sheet jo given hai question mein that was before admission right, so this thing you have to keep in your mind. Earlier we were having 2 partners, now after admission we have 3 partners in the question. So in the balance sheet, new balance sheet, you will be writing 3 partners capital account. I will firstly complete liability side balance sheet. Liabilities amount, assets amount, याद है बैलेंस शीट का फॉर्मेट? लेफ्ट हैंड साइड यूज्ड टू बी लायबिलिटी साइड एंड राइट हैंड साइड यूज्ड टू बी एसेट साइड। पुरानी बैलेंस शीट में देखती जाऊंगी और चेंजेस करती जाऊंगी। क्रेडिटर्स में कोई चेंज आई है? नो चेंज एट ऑल। सो क्रेडिटर्स व्हाटएवर बैलेंस ही इज गिविंग मी इन द क्वेश्चन आई विल बी राइटिंग एट द टॉप। क्रेडिटर्स 50,000 रिमेनिंग सेम। बीपी में कोई चेंज आई है? नो चेंज, आई विल बी राइटिंग सेम 15,000। जैसे फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन करते थे और एंड में अगर बैलेंस शीट मिल जाती थी तो वी वर अज्यूमिंग क्वेश्चन हमारा ठीक हुआ। यहां पे भी अगर बैलेंस शीट एंड में मैच हो जाती है मींस आपने क्वेश्चन ठीक किया राइट। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, एक नए आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस थे ना, 3 पहले हैं 5 और हैं, तो 8,000 कर दो। ये लाइबिलिटी बड़ी, कैपिटल अकाउंट तीनों के लिखे। बताओ जी स्वराज का स्वदेश है पहला, स्वराज एंड संभव 6,967 है, 6,7 आगे क्या 9,75, 4,7
975 and his capital is remaining same 20,000. Nothing else is to be written on the liability side. Come to the asset side. Cash. Who will tell me cash has been increased or not? Who will tell me cash has been increased or not? बिल्कुल ठीक है, कैश हैज बीन इंक्रीज विद 25,000 बिकॉज़, सुनो पहले ध्यान से, बिकॉज़ ही ब्रॉट हिज शेयर ऑफ गुडविल इन कैश, ही ब्रॉट हिज कैपिटल इन कैश, बट जो गुडविल वो लेके आया था पार्टनर विथड्रॉ भी करके लेके, मींस 5,000 तो माइनस भी होगा, 5,000 एक बार प्लस हुआ एक बार माइनस हुआ, छोड़ दें उसे, सिर्फ 20,000 बढ़ा, राइट? चलो जी कैश बढ़ाओ फिर, कैश विल बी 32,000, माइंड में कैलकुलेशन है सारी, कैश एट बैंक रिमेनिंग सेम, we haven't merged them, bank same likho, 15 maine dono entries cash se kari thi, debtors aap batao change, 20 hai provision bad gaya, ab provision 1000 nahi kar diya tha humne, ab 500 nahi minus karenge, 1000 minus karenge, so that comes to me 19,000, stock bad gaya 23,000 ho gaya, रिवैल्यूएशन का मकसद ही ये है, जो एसेट बढ़ रहे हैं बढ़ा के लिखो, जो कम हो रहे हैं कम करके लिखो, फर्नीचर कम हुआ था 1250 से, 10,000 में से 1250 माइनस किया 8750, मशीनरी बड़ी थी कि कम हुई थी, मशीनरी का क्या हुआ था 2000 से कम करनी है 16 हो गई, लैंड एंड बिल्डिंग बड़ी थी 7350 में 14,700 ऐड करके लिखना, 00288 88,200, सो फाइनली यू विल फाइंड दैट बोथ द साइड्स ऑफ द बैलेंस शीट विल मैच, यस, वन वाज अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट, अ न्यू एसेट वी क्रिएटेड एंड दैट वाज ऑफ रुपीज 2000, अगर वो नहीं डालेंगे तो बैलेंस शीट नहीं मैच करेगी, ही इज वेरी मच राइट, डू राइट इन्वेस्टमेंट हियर, एक बार ना जब बैलेंस शीट बनाते हैं तो सारी एडजस्टमेंट दोबारा पढ़ लिया करो, मींस हम लोगों ने सारा कुछ लिख दिया तो यहाँ, और चेक योर एंट्रीज, कि एंट्रीज में जो डेबिट और क्रेडिट किया, व्हाट एल्स इसने, यस अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस इज आल्सो बीइंग लेफ्ट, दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू यू हैव टू रीड द ट्रांजैक्शंस, दैट इज ऑन द नेक्स्ट पेज, प्रीपेड इंश्योरेंस इज योर एसेट 5000, एसेट में लिखो, आई विल राइट हियर, या अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस, अब मिलेगी भाई बैलेंस शीट, ठीक है जी, अब दोनों साइड्स का टोटल क्या आएगा, सेम आए, गॉट इट, एनी डाउट टू एनीवन, सो मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिबल असिशन वेयर बाय ही आस्क्ड जर्नल एंट्रीज, प्रिपरेशन ऑफ लेजर अकाउंट्स एज वेल, एनी डाउट टू एनीवन, यू आर ऑलवेज वेलकम, नो नीड, प्लस माइनस ही करना, माइंड में कर लेंगे, वाई टू प्रिपेयर नहीं बनाएंगे, मैंने प्लस माइनस करवा दिया, 20,000 कैपिटल का आया मैंने ऐड कर दिया कैश में, और 5,000 गुडविल का आया मैंने ऐड कर दिया, 5,000 विड्रॉ भी तो किया, चाहो तो बना लो, अदरवाइज नो नीड, बिकॉज वेरी सिंपल ट्रांजेक्शन आर देयर विद प्लस माइनस, डन, हाँ जी, हाँ सीधा लिख दो, नहीं तो प्लस माइनस यहाँ पे ब्रैकेट में करके बता दो, सीधा भी लिख दोगे तो गलत नहीं होगा, इतना तो पता एग्जामिनर को, कॉमर्स के बच्चों को प्लस माइनस करना आता है, 40th illustration we will see, but now the time is running.